चला रहे हैं। मैं एक एसी चेक करने के लिए आया। जैसे मैंने इसका फ्रंट ग्रिल खोली और ये चेक किया तो इसमें एक रेगुलेटर, एक कैपेसिटर और पीसीबी तो है ही नहीं इसमें। बाकी सेंसर वेंसर बाकी सब है इधर, लेकिन पीसीबी नहीं है इधर। किस मिस्त्री ने ऐसा काम किया है? ये बिना पीसीबी के एसी चला रखा है, लेकिन अभी नहीं चल रहा है। कस्टमर बोलता है कि बहुत चिल्ड करता है।